दोस्तों आज मैं आपके लिए एक ऐसा कहवा बनाने की रेसिपी लाई हूँ जो कि आपकी ज़िंदगी को आसान बना देगा। मेरा अपना आजमाया हुआ कहवा है ये, तो मैं आपको गारंटी के साथ दे रही हूँ इस कहवे की रेसिपी के ज़रूर आजमा कर देखें। आज की जो वीडियो है ये आप सबकी बेहद फरमाइश पर बहुत ज़्यादा कमेंट्स मेरे पास आ गई थी कि आप कोई ऐसा कहवा बताएं जिसके पीने से गले में बनने वाला रेशा खत्म हो जाए। जो पुरानी से पुरानी खांसी है ना, सालों साल आपके चेस्ट में जो बलगम जमा हुआ है वो भी इस कहवे से ख़त्म हो जाएगा। और रेशा और बलगम एक ऐसा मसला है जो इंसान की ज़िंदगी को अजीरन करके रख देता है और ये सूरत हाल काफ़ी तकलीफदेह हो जाती है। आज मैं आपको एक आजमूदा नुस्खा बताऊंगी कि जिससे खांसी, बलगम का गले में अटक जाना, रेशा गिरना, नज़ला ज़ुकाम, गले की खराश, गले का ख़राब हो जाना, इन सब से आपको मुकम्मल निजात मिल जाएगी। या फिर आपके चेस्ट में सालों साल से बलगम जमा हुआ है, या फिर आपको बार बार एलर्जी होती है, जुकाम, बुखार, खांसी की शिकायत होती है, तो ये सब चीज़ें आपकी इस कहवे से ख़त्म हो जाएंगी। तो बहुत ही ज़बरदस्त आज की ये रेसिपी है, इसे मिस मत कीजिएगा और पूरा आखिर तक देखिएगा। तो चलिए देख लेते हैं। तो इसके लिए जो सबसे पहली चीज़ हम लेंगे वो है अदरक। अदरक हमारे गले के दर्द को ख़त्म करती है, स्वेलिंग को ख़त्म करती है और जो आवाज़ बैठ जाती है उसमें भी काफ़ी ज़्यादा ये मुफीद होती है। इसके अलावा बलगम से ही हमें निजात दिलाती है, बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। तो इसको हमने यहाँ पर 1 इंच का टुकड़ा मैं इस तरह से ले रही हूँ। मैं यहाँ पर 2 कप कहवा बनाऊंगी, 2 कप इकट्ठे में एक साथ बना रही हूँ, तो इसलिए मैं थोड़ा सा ज़्यादा अदरक का इस्तेमाल करूँगी। अदरक का इस्तेमाल करने से और भी बहुत सारी चीज़ों में फ़ायदा होता है, जिसमें जोड़ों में जो दर्द होता है इसके इस्तेमाल से वो भी ख़त्म हो जाता है। और इसका जो कहवा होता है वो नज़ला, खांसी, बुखार सभी में बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। अदरक हमारी ओवरऑल बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। तो मैं यहाँ थोड़ी सी मज़ीद और अदरक इसमें लूँगी और इस तरह से पहले मैं इसे बारीक काट लेती हूँ। तो आपने भी अदरक को पहले अच्छी तरह से वॉश कर लें, फिर उसके बाद इस तरह से इसको काट लें, छिलका उतार दें और इस तरह बारीक बारीक इसे काटें। उसके बाद हम इसे पीस लेंगे, हल्का सा दरदरा सा पीस लेते हैं ताकि अदरक का जितना भी अरक है ना तो वो हमें कहवे में चाहिए, बिल्कुल भी अदरक ज़ाया वेस्ट नहीं होनी चाहिए। तो इसीलिए मैं इसे पीस लेती हूँ थोड़ा सा। अगर आप पीसना नहीं चाह रहे हैं तो आप इसे बहुत ज़्यादा बारीक काट के या कद्दूकश करके भी ले सकते हैं ताकि इसके मुकम्मल फ़ायदे उठाएं। इसका जितना भी जूस है वो पूरा अच्छी तरह से निकल कर आ जाए कहवे में, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। इसके अलावा मैं 1-2 चीज़ें और आपको ऐसी बताने लगी हूँ इस कहवे में हम इस्तेमाल करेंगे जो कि हमारे लिए इंतहाई फ़ायदेमंद हो जाएगी, बहुत ही मुफीद। तो यहाँ देखिए मैंने अदरक को तो पीस लिया है इस तरह से, देखिए दरदरा सा इसे कूट लिया है। तो चलिए कहवा बनाना शुरू करते हैं। तो कहवा बनाने के लिए मैंने 3 कप के करीब पानी लूँगी, क्योंकि इसे हम पकाएंगे 5 मिनट तक, तो पकने के बाद ये 2 कप के करीब बह जाएगा। तो जब तक के पानी में बबल्स नहीं आ जाते हैं कुछ नहीं डालना है। यहाँ देखिए पानी उबलने के करीब हो चुका है, तेज़ गर्म हो चुका है, इसमें बबल्स बनना शुरू हो चुके हैं। तो आपने इस टाइम पर इसमें अदरक ऐड करनी है और बाकी चीज़ें डालनी है। ठंडे पानी में आप नहीं डालिएगा, आपने जब पानी इस तरह से गर्म होना शुरू हो जाए, इसमें बबल्स दिखने लगे, तब आपने इसमें चीज़ें शामिल करनी है। सबसे पहले अदरक डाल दिए। अब मैं इसमें डालूंगी लौंग, मैंने ले ली है 4 लौंग लिए। ये गले के दर्द में बहुत फ़ायदा पहुँचाती है और जो सीने की जकड़न होती है उसको ख़त्म करती है। इसके अलावा दालचीनी के 2 टुकड़े ले लिए, 1-1 इंच के 2 टुकड़े हैं दालचीनी के। 1 सब्ज़ी इलायची ली है। दालचीनी भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है खांसी में, गले की खराश में, नज़ला ज़ुकाम और इसके अलावा भी बहुत ही ज़्यादा इसके फ़ायदे होते हैं। तो ये 3 इसमें चीज़ें चली गई और अब इनको अच्छी तरह पकाएंगे। अब इसमें एक चीज़ और डालेंगे जो हमारी पुराने से पुरानी खांसी को ख़त्म कर देगी। जो बलगम और रेशा गिरता है गले में, बलगम अटकता है, तो ये सब इसी से ख़त्म होगा। तो ये चीज़ है तेज़पात, यानी कि बे लीव्स। तेज़पत्ता हमने इसमें डाल दिए, 2 पत्ते मैंने लिए क्योंकि 2 कप बना रहे हैं, तो इसीलिए 2 इसमें बे लीव्स आप डाल दें। और अब इसे खूब अच्छी तरह से पकाएंगे जब तक कि ये 2 कप के करीब पानी ना रह जाए। तो अच्छी तरह पकाने का मकसद ये है कि इसका मसालों का जो अर्क है और जो हमने अदरक डाली है, तमाम चीज़ों का अर्क इसमें अच्छी तरह से निकल कर आ जाए। जितनी अच्छी तरह से हम इसे 5 से 6 मिनट तक पकाएंगे तो ये तमाम चीज़ों का फ्लेवर इसमें आ जाएगा और हमें यही इसमें चाहिए। तो ये मसालों का जो फ्लेवर है, जो इनका अर्क है, यही हमें फ़ायदा पहुँचाएगा। तो यहाँ देखिए मैंने इसे खूब अच्छी तरह से पका लिया है। तो ये कहवा तैयार हो चुका है। गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं। तो चलिए अब इसे निकाल लेते हैं। तो स्ट्रेन करके से हम निकालेंगे। अब मैं आपको बताऊँगी कि किस तरीके से आपने इस कहवे को इस्तेमाल करना है। तो यहाँ देखिए मैंने छान कर निकाल लिया है। 2 कप मैंने बनाया, 1 कप अभी निकाला है, 1 कप हम बाद में इस्तेमाल करेंगे। तो आप भी एक साथ ही 2 कप बनाकर रख लें। और अगर आप डायबिटीज़ के पेशेंट हैं तो फिर आपने इसे नॉर्मल ऐसे ही पीना है। अगर आपको डायबिटीज़ का कोई मर्ज़ नहीं है तो फिर आप इसमें शहद लाजमी मिलाएं। शहद भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है खांसी में, कोल्ड में और नज़ला ज़ुकाम में, सीने की जकड़न में बहुत ही ज़्यादा आराम देता है ये हमारे चेस्ट को। तो 1 चम्मच मैंने इसमें शहद मिला दिया है। तो बस ये कहवा बनके तैयार हो चुका है। अब आपने इसे गरम पीना है, इतना गरम कि आप इसे बर्दाश्त कर सकें। जैसे आप चाय गरम पीते हैं इसी तरह से आपने गरम कहवा पीना है। सुबह नहार मुँह 1 कप पीना है और 1 कप आपने रात को सोने से पहले लेना है इसका। तो आप 2-3 दिन ही करेंगे तो आप देखेंगे इंशाअल्लाह ताला आपको आराम मिलेगा। वैसे तो आपको जब आप पहली मरतबा 1 कप इसका बनाकर ये पिएंगे आपको फ़ौरन ही इसके रिजल्ट मिलना शुरू हो जाएंगे। बहुत ही अमेजिंग है ये, बहुत ही फ़ायदेमंद है। ज़रूर आप लोग इस तरीके से बनाकर देखें और आप इस कहवे को 1 हफ़्ते तक इस्तेमाल करें। 1 हफ़्ते के अंदर इंशाअल्लाह ताला आपकी पुराने से पुरानी खांसी, नज़ला ज़ुकाम, जो भी आपके मसले हैं, सीने की जकड़न है और दिमाग से रेशा गिरता है, तो ये सब कुछ ख़त्म हो जाएगा। गले की खराश, आवाज़ का बैठ जाना, इतने सारे ढेर सारे जितने भी गले के मसले हैं ये सब इस एक कहवे से इंशाअल्लाह ताला ख़त्म हो जाएंगे। तो ज़रूर आप लोग ये कहवा बनाकर देखें और लाजमी आजमा कर देखें इसको। इंशाअल्लाह ताला बहुत ही बेहतरीन रिज़ल्ट आपको मिलेंगे इस कहवे के। तो ज़रूर बनाकर देखें और मुझे कमेंट्स में अपना फ़ीडबैक ज़रूर दें कि आप सबको कैसी लगी है आज की हमारी ये रेसिपी। आई होप कि आप सबको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। रेसिपी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और साथ ही में दोस्तों के साथ, फैमिली मेम्बर्स के साथ इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा।
चैनल पर नए हैं, अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं इंशाल्लाह ताला नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तो जब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।